अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। तो दोस्तों आज हमारा जो व्लॉग होने वाला है ना, वो थोड़ा सा ट्रैवलिंग का होने वाला है, थोड़ा सा घूम फिरने वाला होता है। मगर आज एक और चीज़ है यार। आज ना मैंने आपसे कमेंट में चीज़ पूछनी है, आप कमेंट में ज़रूर मुझे इसका जवाब दीजिएगा, ठीक है। ये जो उस दिन मैं कपड़े ख़रीदने गया था तो ये सूट में से ये है, ये चेक करें ज़रा। कि आप लोग कमेंट में बताइएगा ज़रूर कि आपके हिसाब से ये सूट कितने स्टार्स आप देंगे इसको 5 में से, ठीक है। बाकी आज हम जाने वाले हमने की थी बाबा से कि चलो हमें लेके चलो सुपर स्पेस, ठीक है। वो जो मॉल है, ठीक है, जॉयलैंड के सामने फोर्ट्रेस में, उसके अंदर जाएंगे हम। उसकी टॉप फ्लोर पे है सुपर स्पेस, तो वो बहुत मज़ेदार जगह है यार। वहाँ पे हम जाएंगे और वहाँ पे ना बहुत एक्टिविटीज़ होती हैं, जिस तरह होता है ना जंपिंग एरिया जो होता है वो, और भी बहुत वेंडिंग मशीन्स वगैरह सब कुछ होता है उधर। तो हम चलेंगे, जाके देखेंगे, बाकी सारा बात हम उधर जाके करेंगे। यार अब हम जा रहे हैं जॉयलैंड के अंदर। तो फोर्ट्रेस में हम आ चुके हैं, अब जॉयलैंड में जा रहे हैं। वो जहाँ पर सुपर स्पेस है वहाँ पे जा रहे हैं अभी हम। तो उधर जाके मैं वॉइस ओवर नहीं करूँगा, अभी चलते हैं अंदर।